अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। वेलकम बैक टू अनदर Hello guys, welcome to another gameplay ब्लॉग। आज मैं जा रहा हूं आप सब के लिए शिप पर, आपको समंदर के व्यूज़ दिखाने के लिए कि समंदर की क्या सीन्स हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप सब एंजॉय करेंगे वीडियो को। मिलते हैं शिप पर। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। चेक करें कैसा व्यू है आप लोग। हाँ, चेक कर रहे हैं समंदर की व्यू। बहुत आला व्यू है यार, माशाल्लाह। बहुत मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। यहाँ लबे सीरी सा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन तो। वीआईपी सेटअप है, वीआईपी सेटअप हो गया है वो मुस्तफ़ा हनीफ भाई की तरह। वीआईपी सेटअप है सब। तो गाइस कैसा लगा आप लोगों को शिप का टूर। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। मैं एक और नए ब्लॉग में लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।